हेलो फ्रेंड्स, आज मैं बना रही हूँ ब्रेड रोल। इसकी आप रेसिपी देखिए। सबसे पहले मैंने ये 3 बड़े आलू लिए हैं, उसको बॉईल करके मैश किया है। अब इसमें हम स्वाद अनुसार नमक डालेंगे। ये छोटी चम्मच है, वो हम 1.5 चम्मच हरी मिर्च डालेंगे। 1 छोटी कटोरी हरा धनिया है, वो डालेंगे। ये 4 चम्मच शक्कर है, वो डालेंगे। और 1 छोटी आधी चम्मच ये नींबू के फूल है, ये डालेंगे। अगर आपको नींबू के फूल पसंद नहीं है तो आप नींबू का रस भी डाल सकते हैं। और ये काजू के टुकड़े हैं, वो डालेंगे। अपने हिसाब से डाल सकते हैं, ज़्यादा कम। अब इसको हम अच्छी तरह से सब मिला के मिक्स करेंगे। ये देखिए, अच्छी तरह से सब मसाले और आलू मिक्स हो गए। अब इसके हम छोटे छोटे बॉल्स बना देंगे। ऐसे छोटे छोटे बॉल बना देने हैं। ये देखिए, सारे आलू के जो मैंने स्टफिंग बनाया था उसके छोटे छोटे बॉल बना दिए हैं। अभी एक कटोरी में हम पानी लेंगे और ये ब्रेड है जिसकी बॉर्डर हमने कट की हुई है। इसको सिर्फ बॉर्डर से ही गीला करना है और ज़्यादा पानी हो तो ऐसे हल्के हाथों से प्रेस करके सारा पानी निकाल देना है। फिर बाद में ये जो आलू का बॉल है वो इसमें रखेंगे और अच्छी तरह से कवर करके प्रेस करके जो पानी बच गया हो वो भी निकाल देना है। और अच्छी तरह से एक शेप देना है। आप मनचाहा अपने हिसाब से शेप दे सकते हो। मैं अभी ये ऐसा शेप दे रही हूँ। आप राउंड भी शेप दे सकते हो। अभी मैं आपको दूसरा बना के दिखाती हूँ। देखो, इस तरह से हमने सारे रोल बना दिए हैं। अब इसको हम डीप फ्राई करेंगे। तेल गरम हो जाए फिर बाद में ये रोल हम इसमें डालेंगे। और अच्छी तरह से फ्राई करना है। तेज आंच पे फ्राई करना है। स्लो आंच पे फ्राई करोगे तो ये ब्रेड में सारा तेल चला जाएगा और बहुत ऑयली रहेगा। देखो, ये अच्छी तरह से हमने फ्राई कर लिए हैं। अब इसमें हम एक प्लेट में निकाल के फिर सर्व करेंगे। देखिए, हमारे हम ब्रेड रोल तैयार हैं सर्व करने के लिए। मैंने इसे ग्रीन चटनी और टमाटो केचप के साथ सर्व किया है।